दूसरे के लिए परेशान करने वाला एक सामान्य शारीरिक मुद्दा है जो सोते समय होता है। यह तब होता है जब हवा का प्रवाह अवरुद्ध होता है, जिससे गले के ऊतकों में कंपन होता है। अधिकतर यह तब घटित होता है जब कोई पीठ के बल सोता है, जिससे जीभ और गले की मांसपेशियां आराम कर जाती हैं। यह समस्या कभी कभी अधिक गंभीर स्वास्थ्य समस्याओं जैसे नींद न आना या एपनिया से भी जुड़ी हो सकती है। कुछ जीवन शैली में बदलाव जैसे वजन कम करना या सोने की स्थिति बदलना इसे कम करने में सहायता कर सकते हैं। ये उपाय न केवल प्रभावित व्यक्ति के लिए बल्कि उनके साथी के लिए भी बेहतर नींद सुनिश्चित कर सकते हैं।